नाम है hadisa फातिमा बदू। तो आज हम बताने वाले हैं कि हमारा दिन गाँव में कैसा गुजरा और हमने क्या क्या देखा, हमने क्या क्या खाया, हमने क्या क्या खिलाया। तो शुरू करते हैं खाने से। हमने आज खाया था, पूरी खाई थी और हमने चाय पी थी, सायन खाया था, नींबू चाय पिए थी, पानी पिया था, मम्मा पिया था। और फिर अब हम बताते हैं कि हमने क्या क्या देखा। हमने पहाड़ देखा था और मैं आपको एक चीज दिखाती हूँ। हमने वो जो गुलेरी का खाना होता है ना, वो स्क्वाड का खाना होता है ना, वो हमने लिया था। तो मैं आपको बता रही हूँ कि हमने क्या क्या देखा। वो देखे, वो जो सामने जो पहाड़ नजर आ रहे हैं ना, उस पर बर्फ, हमने वो भी देखा था। हम पहाड़ पे भी गए थे और हमने गाँव को भी देखा था। कैसा था गाँव? बहुत अच्छा था, मुझे तो बहुत ही मजा आया उधर खेल के। और हमने बर्फ पानी खेला था। हाँ, पानी से फूफा के भी चले गए, फूफा भी चले गए, उनके बच्चे भी चले गए। अब हम नहीं खेल खाली हमारे दोस्त लगे। वो पहाड़ पे जो बर्फ है, हम उधर जा रहे हैं। मरी भी चले गए, हम मरी जा रहे हैं उधर। मुझे लगता है ठंड होगी, थोड़ी सी गर्मी लगेगी, ये मुझे नहीं पता। बाय। अच्छा, हम कुछ देर बाद मिलेंगे। बाय।